And now known voice. Write down. A letter is chosen at random from the word assassination. A letter is chosen randomly from the word assassination. The probability the letter chosen is vowel is 6 upon 2x plus 1. Probability that letter chosen is vowel is 6 upon 2x plus 1. Using this, find the value of x. First of all, when you are choosing vowel out of this, you see that you will be getting AA, then I, A, I, O. That means 6 letters are there. आप यहाँ पे mention नहीं किया हुआ कि without repetition, तो आपने इसको repeat कर देना, ठीक है? आपके केस में without repetition ही है 10th वाले में, तो कुछ बच्चे कहते हैं A को एक बार choose कर लिया, दोबारा नहीं करना, you have to, right? So there are total 6 letters, 6 vowels you can say. And how many total letters are there? 13. So if we see the probability, it will be 6 by 13. But according to question, the probability is given to be 6 upon 2x plus 1. Cross multiply, get the value of x. Karo saath saath. X comes out to be 6. Write down the next question. Hint note karte jao saath saath. Haan ji, bas kijiye please. Aap hi aa jao. Yellow chalk duster. Hello. A bag contains 8 red balls and some blue balls. 8 red balls and some blue balls. If probability of drawing blue ball, probability of drawing blue ball, this is equal to 3 times that of the red ball. Probability of drawing blue ball is 3 times the probability of drawing red ball. Then find the number of the blue ball in the bag. सबसे पहले तो आपने आपके पास 8 red balls हैं. Let us suppose that the blue balls are x, right? Then the total balls will become x plus 8. This is the total, right? This is the relation. इस relation में आप value put करो. Probability of blue ball, that is favorable cases, कितने हैं? X. X upon X plus 8. And what are the red? 8 upon. So solve karo, you will get X to be 24. X plus 8, X plus 8 cancel. So X is equal to 24. Next question. आवाज जरा अपनी बंद रखो, नो डिस्कशन. इतने ही ज्यादा प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चंस आ गए हैं तो कल के टेस्ट में पूरे नंबर होने चाहिए, जो कि नहीं है कुछ कुछ बच्चों. हाँ, वो भी करवाऊंगी. नेक्स्ट, सपोज You are having a square field whose side is 6 centimeter. Square field is there whose side is 6 centimeter. Ek minute. Rectangular field. Rectangular field is there whose length is 6 and breadth is 4. And there is a square field inside, each side 1 centimeter. A person is dropping a die. What is the probability that die thrown in the square region? Square region में जो die है, वो जाके गिरे. तो आपको पता है कि जिस region में भी जो चीज है, वो गिरेगी, that will become the favorable cases, right? तो favorable cases means ये वाला area, area of the square side into side, and total area is that of which the favorable area is taken. That is this rectangle whose area is, this is 1 by 24. Next question. Usne likha hua hai. What is the probability of getting the
die to be thrown in the square region, which is lie inside the rectangle. Yes, next question. A number x is chosen from these numbers. Number x is chosen. Smart, please keep quiet. टेक एवरी एमसीक्यू सिंसियरली सीरियसली. यही आप लोगों ने गलत करके आने पेपर में जो लगता है कि मैं सब आता है. वी आर चूजिंग नंबर एक्स आउट ऑफ दिस रेंज ऑफ द नंबर्स. इन नंबर्स में से हमने एक नंबर एक्स चूज किया. फाइंड द प्रोबेबिलिटी दैट मॉडुलस ऑफ एक्स इज लेस देन इक्वल टू 4. मॉडुलस एब्सोल्यूट वैल्यू आपने 8th में की थी. दैट एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ एवरी नंबर इज पॉजिटिव. तो अगर आप इसमें से किसी भी, ये हमारे फेवरेबल केसेस के लिए हमारे पास हिंट दिया हुआ है दैट वी हैव टू टेक ऑल दोस एक्स फॉर विच मॉडुलस ऑफ एक्स इज लेस देन इक्वल टू 4. अब आप ये एक्स है, सबके मॉड निकालो. अगर माइनस 4 का मॉड निकालोगे 4, दिस इज 3, 2, 1. पॉजिटिव नंबर का मॉड तो वैसे ही पॉजिटिव होता है. यानी कि ये सारी वैल्यूज इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रही है that mod x is less than equal to 4, all x satisfies this condition. ठीक है बिलजिंदर? सारे x ने ये condition, जितने भी x हमारे पास हमारे sample space में हैं, सारे x ने ये condition satisfy कर दी कि वो उनका mod less than equal to 4 है. It means they all become the part of our favorable outcomes. सारी हमारी favorable outcomes बन गई. How many are these in number? 9. So favorable case is 9. Total are also 9, the probability is 1. Next. A purse contained 10 notes of rupees 1000, 20 notes of rupees 500, and 20 notes of rupees 100. That means total ho gaye 50 notes. Total notes in the purse, it is 50. What is the probability that the note drawn is of 500? 500 ka note ho. Favorable cases kitne ho gaye? 20. Total 50. The answer will be 2 upon 5. Total cases aapko dekhna hoga. Yahan pe total number of notes hamare paas 50 hai. तो किसी की भी प्रोबेबिलिटी निकालने के लिए उसके फेवरेबल केसेस उठाए एंड यू गेट द आंसर. क्या गिवन है? नेक्स्ट क्वेश्चन. अ बैग कंटेन 10 फ्लैग्स, 10 रेड फ्लैग सॉरी, एंड सम ऑफ देम आर ग्रीन. कुछ फ्लैग्स ग्रीन है. लेट अस सपोज द ग्रीन फ्लैग्स बी एक्स. He says probability of drawing green flag ko draw karne ki probability, this is equals to 3 times the probability of drawing red flag. Aisa question hai, abhi humne kiya ki green flag ko badi hansi aa rahi hai saath mein kehna chahiye hame bhi bata do. Bade khush ho kahi flag host karna hai aap logo ne. Chaliye 10 red flags hain एंड सम आर ग्रीन फ्लैग्स. ठीक है, जो ग्रीन फ्लैग्स का नंबर नहीं दिया हुआ था, आई सपोज इट टू बी एक्स. द कंडीशन इज प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग ग्रीन फ्लैग, दिस इज इक्वल टू 3 टाइम्स प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग रेड फ्लैग. ठीक है, अब यहाँ पे प्रोबेबिलिटी लगाओ इनकी ग्रीन फ्लैग की कितनी हो जाएगी, एक्स अपॉन 10 प्लस एक्स, एंड रेड फ्लैग की 3, रेड फ्लैग्स हमारे पास 10 अपॉन 10 प्लस एक्स, तो आंसर विल बी 30. नेक्स्ट क्वेश्चन. अ बॉक्स कंटेन 30 चॉकलेट्स, इन ऑल आउट ऑफ विच सम आर मिल्क चॉकलेट्स. कल करना चाहिए था ये क्वेश्चन, कल इनके पास चॉकलेट्स भी थी, दोनों के पास मिल्क चॉकलेट्स थी कुछ, and some are cocoa chocolates. ठीक है, 30 chocolates in all. Some of them are milk chocolates and some are cocoa chocolates.
इफ वहां पे क्वेश्चन ये नहीं आ रहा कि डिफाइन कोको चॉकलेट्स, ठीक है, कोको चॉकलेट्स किसे कहते हैं. इफ वन चॉकलेट इज टेकन आउट ऑफ रैंडम फ्रॉम द बॉक्स एंड प्रोबेबिलिटी दैट इट इज अ मिल्क चॉकलेट इट इज गिवन टू बी 2/5. मिल्क चॉकलेट की प्रोबेबिलिटी हमें 2/5 दी हुई है. टोटल 30 चॉकलेट्स हैं. ही सेज देन व्हाट इज द नंबर ऑफ द कोको चॉकलेट्स इन द बॉक्स. देखो ये प्रोबेबिलिटी मिल्क चॉकलेट की हमें 2/5 दी हुई है. अगर हम इसकी प्रोबेबिलिटी ऐसे लिखें 2/5 और मिल्क चॉकलेट का नंबर लेट कर लें, लेट अस सपोज दैट मिल्क चॉकलेट बी एक्स, ठीक है, तो फेवरेबल केसेस एक्स हुए, टोटल केसेस 30 इज इक्वल टू 2/5. प्रोबेबिलिटी दी हुई है, नंबर नहीं दिया हुआ. देखो हमें कोको चॉकलेट का नंबर तभी पता चल पाएगा अगर मिल्क चॉकलेट का पता होगा, तभी टोटल में से मिल्क चॉकलेट माइनस हो गई, क्या बची, कोको चॉकलेट. इसलिए मैं इनका नंबर नहीं लेट कर सकती क्योंकि प्लीज इसलिए इनका नंबर लेट नहीं किया जा सकता, करने का कोई स्कोप नहीं है क्योंकि इनके बारे में हमें कुछ भी गिवन नहीं है. जिसके बारे में हमें गिवन है उसका ही नंबर हमने लेट कर लिया एक्स, ठीक है. ये फॉर्मूला लगा तो यहाँ पे आया 2/5 × 30. तो ये नेगेटिव, ये थोड़ा दे दो, नेगेटिव थोड़ा है. एक अच्छा फिर उसके हिसाब से कर सकते हैं. सो यहाँ पे एक्स की वैल्यू 12 आ गई. केशव रिथी यू प्लीज कीप क्वाइट. एक्स की वैल्यू 12 आ गई, राइट. तो आपके पास कोको चॉकलेट्स कितनी बची, 30 − 12 = 18. नेक्स्ट A man speaks truth 3/4 times. मतलब कि उसके सच बोलने की प्रोबेबिलिटी है 3/4, राइट. एंड ही थ्रोज अ डाई एंड ए नंबर अदर देन 6 कम्स अप. Finds a probability that he reports that it is a 6. कहता उसने डाई थ्रो किया, उसने डाई थ्रो किया एंड डाई थ्रो करने के बाद नंबर अदर देन 6 आया. What is the probability that he reports it a 6? झूठ बोल रहा है इसका मतलब है ना, आ कुछ हो रहा है, क्या कुछ हो रहा है, यानी कि एक तरह से हमने उसके झूठ बोलने की प्रोबेबिलिटी निकालनी है, उसके सच बोलने की प्रोबेबिलिटी दी हुई है. सच एंड झूठ दे आर नेगेटिव इवेंट्स ऑफ ईच अदर, दैट मींस दे आर कॉम्प्लीमेंट्री ऑफ ईच अदर. सो इफ द स्पीकिंग प्रोबेबिलिटी इज 3/4 देन टेलिंग अ लाई विल बी 1 − 3/4 एंड दिस कम्स आउट टू बी 1/4. देखो इसका कोई रोल नहीं है, इसमें से सिर्फ हमें यह पता चला दैट वी वॉन्ट टू फाइंड द प्रोबेबिलिटी दैट ही इज टेलिंग अ लाई. So answer is 1/4. Next question. A number X is chosen from the numbers of the list. This. Find the probability that its square is less than 4. नंबर का स्क्वायर लेस देन 4. देखो जो हमें प्रोबेबिलिटी निकालनी है उसके इवेंट में जो फेवरेबल केसेस होंगे दैट विल बी अकॉर्डिंग टू दिस कंडीशन. दैट मींस यू फर्स्ट ऑफ ऑल हैव टू राइट द स्क्वायर ऑफ एवरी नंबर. अगर आप स्क्वायर लिखो इसका 9, अगले का 4, अगले का 10149. ये हमारा सैंपल स्पेस नहीं बना. सैंपल स्पेस हमें ऐसा चाहिए जिसमें स्क्वायर ऑफ द नंबर इज लेस देन 4. कौन कौन से नंबर हुए, 1, 0, 1, बस 3 केसेस हुए, ठीक है. ये हमारे फेवरेबल केसेस हुए एक्स स्क्वायर के लिए. और टोटल कितने हैं, टोटल 7. तो प्रोबेबिलिटी इज 3/7. कोई कंडीशन आ जाए आपको एक्स पे, आपने पहले उस कंडीशन के अकॉर्डिंगली अपना सैंपल स्पेस क्रिएट करके उसमें से जो भी चूज करना है उसका आंसर उस अकॉर्डिंगली लिखते हैं. नेक्स्ट number x is chosen
from the numbers 1, 2, 3 and number Y is chosen from the number 1, 4, 9. X is chosen from the first category, that is 1, 2, 3 and the Y, number Y is chosen from the number 1, 4, 9. Find the probability that their product is less than 8. That means, first of all, you will create a sample space of the product of the number. कैसे करते हैं x y को अगर मैंने एक सैंपल स्पेस बनाना हो वन को उठाया सभी के साथ मल्टीप्लाई किया वन इंटू वन वन इंटू फोर वन इंटू नाइन टू को उठाया टू वन जा टू एट एंड एटीन एंड देन यू विल पिक अप थ्री थ्री ट्वेल्व एंड ट्वेंटी सेवन टोटल नाइन केसेस हो गए एक्स वाई में और हमारे जो फेवरेबल केसेस हैं दैट इज अकॉर्डिंग टू एक्स वाई लेस देन एट कौन कौन सा केस आएगा वन फोर टू थ्री फोर आर द फेवरेबल केसेस फॉर प्रोडक्ट एक्स वाई टू बी लेस देन एट सो दिस विल बी फोर नाइन फोर बाय नाइन इज द नेक्स्ट A number is selected from the series of the number 2, 3, 3, 5, 5, 5, 555, 4 times 7, and 5 times 9. Find the probability that selected number is median of this series. Selected number is series ka, jo kya hai? Median hai. सबसे पहले तो आपको पता है इसका मतलब हमारे फेवरेबल केसेस क्या हैं इनका मीडियन हमारा फेवरेबल केस है तो इसका मतलब सबसे पहले हमें इनका मीडियन निकालना पड़ेगा और आपको पता है मीडियन निकालने के लिए सबसे पहले डाटा शुड बी इन असेंडिंग ऑर्डर दैट इज सो डाटा है असेंडिंग ऑर्डर में देन काउंट द नंबर्स काउंट द कितनी है 15 यानी कि आप सीधा ही निकाल सकते हो सात इधर छोड़ी इन द सेंटर इट बिकम 7 सो आपके पास मीडियन सीधा ही आ गया और नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन में 50% ऑब्जर्वेशन अबव एंड 50% बिलो छोड़ दी तो आपके पास क्या बन गया मीडियन राइट दीज आर 15 इन नंबर हम सिखाते ऐसे हैं 15 माइनस 1 14 14 को 2 से डिवाइड किया 7 7 उधर छुट्टी 7 इधर छुट्टी बीच वाला बन गया मीडियन सो दैट मींस आवर फेवरेबल केसेस इज गेट 7 आउट ऑफ दिस लिस्ट तो हाउ मेनी टाइम्स 7 इज अपीयरिंग इन दिस लिस्ट Favorable cases, 4. Total cases, 15. 4 upon 15. Next question. A bag contains 24 balls. X balls are red. 2X are white. 3X are blue. This is the number of the different type of balls. He says a ball is selected at random. What is the probability that ball is either white or blue? सबसे पहले तो हमें इसमें से x eliminate करना पड़ेगा by adding these all. इनको add किया. This is 24. X की value 4 आ गई. हमें white and blue की probability चाहिए. तो white का number कितना बना? 8. और blue का 12. फेवरेबल केसेस 20 टोटल 30 20 बाय 30 20 बाय 24 अकॉर्डिंगली गेट इट हाँ तो फिर प्लस ही आना है बीच में हाँ दिस आइदर दिस और दिस यस नेक्स्ट हाँ जी Two coins are tossed simultaneously. Find the probability of getting at most one tail. At most का मतलब ज्यादा से ज्यादा एक tail होनी चाहिए मैंने क्या बोला था आपको at most के जब at most का केस होगा आपने पीछे के बारे में भी सोचना है और जब एटलीस्ट का होगा तब आगे उल्टी बात है
एटलीस्ट में जो है पीछे बढ़ता है, बंदा पीछे जाता है, और एटमोस्ट में आगे जाता है, जबकि इसमें उल्टा, एटमोस्ट में हमने पीछे के बारे में सोचना है. एटमोस्ट वन टेल मींस जीरो टेल इज आल्सो वेलकम. सो यू सी दिस, ओ सॉरी, ये आएगा नो टेल वन टेल. सो हाउ मेनी फेवरेबल केसेस? थ्री, टोटल फोर, थ्री अपॉन फोर. एटमोस्ट एंड लीस्ट का जो कॉन्सेप्ट है इसको याद रखना, पेपर में आते हैं ऐसे क्वेश्चन. अगर जैसे डाइस वाले क्वेश्चन में भी टू डाइस आर थ्रोन साइमल्टेनियसली, फाइंड द प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग सम एटलीस्ट एट. दो फेसेस पे सम जो है कम से कम एट हो. तो ज्यादा से ज्यादा सम आपको पता है कि अगर हम एट की बात करें तो सिक्स टू, ज्यादा से ज्यादा सम सिक्स प्लस सिक्स कितना होता है? ट्वेल्व. यानी कि अगर एटलीस्ट एट का आंसर आया तो आपने एट को भी लेना है, नाइन को भी, टेन को भी, इलेवन को भी एंड ट्वेल्व को भी. वहां पे भी एटलीस्ट एटमोस्ट का कॉन्सेप्ट आता है. अ बैग इज कंटेनिंग 12 रेड रोजेस. शालिनी टेक्स आउट वन रोज without looking into the bag. What is the probability that she is taking an orange rose? Zero. Because if bag is containing red roses, no question of taking orange rose. That means it is the impossible event, and impossible event always ends with the probability result as zero. What is the probability when two dice are thrown and you are getting, Krishna stand up. What is the probability two dice are thrown, please bolna mat, and you are getting different faces on both the dice. Probability of getting different faces on the two dice when two dice are thrown. Ashima, we roll two dice and the probability we want to get is of a having the different faces on both the upper face. One by? देखो जरा, बैठो एक मिनट. अगर हम डाइस को थ्रो करें तो सिक्स फेसेस ऐसे होते हैं जिन पे डबलेट आता है, सेम सेम नंबर आता है, वन वन टू टू थ्री थ्री फोर फोर फाइव फाइव सिक्स सिक्स. इनको सबको निकाला, बाकी जो केस बचे वो क्यों, कौन से केस होंगे जिन पे डिफरेंट है. So 30 cases are there in which both the faces have the different number. 30 upon 36, this is 5 upon 6. Bag is containing 3 red balls, 5 white balls, and 7 black balls. Bag is containing 3 red balls, 5 white balls, and ek dusre se time puchne ki koi zarurat nahi hai. Mere se puch lo, mere to bilkul samne time likha hua hai. Kya fayda hai aisi padhaiyon ka jisme hum time dekh rahe hain class mein, gin gin ke matlab mar mar ke time guzar dete hain aisi, 1 minute, adha minute, second. जब बेल होएगी मैंने खुद ही बोलना बंद कर देना. मुझे भी शौक नहीं है ऐसे बच्चों को के ऊपर एक्स्ट्रा बोलने का जो सुनना नहीं चाहते. रेड बॉल्स 3, व्हाइट बॉल्स 5 एंड ब्लैक बॉल्स 7. व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी दैट बॉल ड्रॉन फ्रॉम बैग इज नीदर रेड नॉर ब्लैक? नीदर रेड नॉर ब्लैक मीन्स दोनों में से कोई नहीं लेनी, ना तो हमने सिर्फ कौन सी लेनी है, व्हाइट लेनी है बस. अच्छा, 5/15 आंसर इज 1/3. चल अगला आंसर तुम बताइए. ठीक है, what is the probability that leap year have 52 Sundays?
एक मिनट. लीप ईयर्स हैविंग 52 संडेज प्रोबेबिलिटी. श्योर? यस. हाँ, एक मिनट. 52 संडेज लीप ईयर के कौन कहता है कि प्रोबेबिलिटी वन है? रेस करो हैंड. एक मिनट. लीप ईयर इज हैविंग हाउ मेनी डेज? 366. देखा, यही तो कंफ्यूजन है. दैट रैंडमली टेकन लीप ईयर हैज 52 संडेज. देखो, उसने ओनली नहीं बोला 52 संडेज. जब वो बोल रहा है तो इसका मतलब हमें बाकी के जो दो डेज हैं उनकी भी तो प्रोबेबिलिटी लेके चलनी है ना. क्यों आएगा मंडे ट्यूसडे? क्यों? एक तो फिर बाकी के डेज की भी तो, अगर वो बोले एग्जैक्टली, फिर होती है बात. बाकी के डेज की भी तो प्रोबेबिलिटी हमें लेके चलनी है ना. अगर बाकी के डेज में से, बाकी की प्रोबेबिलिटीज में से, बाकी के टू डेज जो बचते हैं उनमें से एक भी संडे हो गया, फिर तो 53 संडेज हो जाएंगे. मेरे को नहीं लगता. मुझे तो लगता है कि बाकी के दो दिन की भी पॉसिबिलिटी साथ में रहेगी. हाँ, वैसे ऐसे सोचा जा सकता है कि लीप ईयर हैविंग 52 संडे इट इज अ श्योर इवेंट तो है. बट अगर अगर एग्जैक्टली 52 संडे लिखा होता है फिर. वो तो पॉसिबिलिटी पे डिपेंड करता है कि बाकी के दो, पर 53-4 तो किसी हालत में नहीं हो सकते, क्योंकि जो बाकी की पॉसिबिलिटीज होंगी उसमें दो केसेस ऐसे होंगे जिसमें संडे आ रहे होंगे. 2/7 ठीक है. अगर हम 52 संडेज की बात करें तो ये श्योर इवेंट होगा. सो अकॉर्डिंगली यू विल गेट द प्रोबेबिलिटी टू बी 1. ठीक है, चलो नेक्स्ट. नॉन लीप ईयर हैविंग 53 मंडेज. नॉन लीप ईयर हाउ मेनी डेज? 365. 52 तो आने ही आने हैं. 52 के बाद एक डे हमारे पास बच जाएगा. उस एक डे की सात पॉसिबिलिटीज होंगी कि सातों डे में से कोई भी डे वो एक डे ऑप्ट कर सकता है. तो दैट विल बी 1/7. ठीक है, तो अगर यही क्वेश्चन लीप ईयर में आए फिर 2/7 की पॉसिबिलिटी दो हो जाएंगी. संडे, मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे, वेंसडे, थर्सडे. हाँ, तो आगे अगला भी तो लेना है ना. संडे, मंडे और उसके बाद मंडे, ट्यूसडे भी तो आएगा, उसमें से मिल जाना है हमें सेकंड केस. चलिए नेक्स्ट. A letter is chosen from English alphabet. What is the probability that letter chosen succeeds Z? Succeeds Z. लिख लो X के अकॉर्डिंग में आंसर करते जाओ. पेपर में यही ढूंढते रहना कि it is according to succeeds X, so probability is this. मेरा आंसर यही आना चाहिए. क्वेश्चन गलत है. चलिए देखो, देयर आर टोटल 1000 लॉटरी टिकट. सिमर प्रीति, बस कीजिए, घड़ी को अपने गले में बांध दो, इतनी मुश्किल हो रही है ऐसे ऐसे करने. टोटल 1000 टिकट्स आर देयर, आउट ऑफ विच 50 टिकट्स आर मार्क्ड एज प्राइस टिकट. 50 टिकट्स आर मार्क्ड एज प्राइस टिकट. व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी दैट पर्सन सिलेक्टिंग द टिकट एट रैंडम getting the price 50 tickets pe hai to favorable cases 50 ho gaye, total 1000, and accordingly you will get the answer. Next question, 50/1000. Next question,
probability of getting bad eggs from a bundle of eggs is 0.035. Total number of eggs is 400 and you want to get the you want to find the number of eggs. तो सबसे पहले इसके नीचे फॉर्मूला लगा, नंबर ऑफ बैड एग्स ओवर टोटल नंबर ऑफ एग्स, टोटल नंबर ऑफ एग्स दिस इज 0.035, ठीक है। हमें निकालना है नंबर ऑफ बैड एग्स, उसको एक्स ले लो, टोटल नंबर ऑफ एग्स उधर जाके 400 मल्टीप्लाई हो जाएगा। ऐसा क्वेश्चन भी आता है पेपर, रोटन एप्पल, एप्पल अच्छे वाले एप्पल, ये वाला क्वेश्चन भी एक है एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का, तो इसको इस तरह से आपने डील करें। नेक्स्ट, व्हाट इज द सम ऑफ द, कीर्ति स्टैंड अप, व्हाट इज द सम ऑफ द प्रोबेबिलिटीज ऑफ ऑल द एलिमेंट्री इवेंट ऑफ एन एक्सपेरिमेंट। All the elementary events कौन से होते हैं, तो sample space में सीधे पड़े हुए हैं, मतलब जिनको ये नहीं हम सोच रहे कि one head two tail, जो भी है उसके according सारे जितने भी पड़े हैं। जैसे कि एक dice के केस में 1 से लेके 6 तक 1 2 3 4 5 6 all individually are elementary event। एक coin के केस में H and T individually are elementary events। दो coin के केस में H T T they all are individual event, elementary event। क्या होती है probability sum की, सबकी प्रोबेबिलिटी का सम किसके इक्वल होता है, 1 के इक्वल होता है हमेशा। H एंड T में से H की प्रोबेबिलिटी 1/2, T की प्रोबेबिलिटी 1/2, एडिंग वी विल गेट इट टू बी 1। सिमिलरली HH, HT, TH, TT में सबकी प्रोबेबिलिटी HH की प्रोबेबिलिटी 1/4, HT की भी 1/4, TH की भी 1/4, TT की भी 1/4, एडिंग ऑल दिस यू विल गेट इट टू बी 1। ऐसे क्वेश्चन प्लीज याद रखो जिनमें की आपके पास कॉन्सेप्ट आने हैं। Probability of passing a certain test is x by 24. Probability of passing a certain test is x by 24 and not passing, find x. दोनों का सम 1 हो गया। काव्यांश, हरजोत, भूमिका, तृप्ति, 6 स्टूडेंट्स हमारे ऑनलाइन सारे आए हुए हैं। प्लीज डू रजिस्टर योरसेल्फ ऑन द करियर गाइडेंस काउंसलिंग कोर्स, आज ही करना है ऑनलाइन स्टूडेंट ऑल्सो।